एनएस गोट फार्म में मैं आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत करता हूं। बहुत किसान साथियों का एक सवाल रहता है कि यार उनके जानवर दाना चारा कम खा रहे हैं तो इसमें क्या करें। तो बहुत ही मतलब इसका आसान तरीका है कि आपका जानवर जो है वो दाना चारा अच्छे से खाना शुरू कर देगा। जो जानवर आपका दाना चारा कम खा रहा है सबसे पहले आप उसकी डिवार्मिंग करें। डिवार्मिंग करने के बाद आप लगातार उसको 10 दिन तक लीवर टॉनिक चलाएं। लीवर टॉनिक में आप Li52 या ब्रोटोन कोई भी दे सकते हैं। और डिवार्मर जो आता है अल्बोमार आता है जो गर्भसेप नहीं रहता है, और क्यूराजान फोर्ड या नीलजान दोनों गर्भसेप रहते हैं। तो डिवार्मिंग करने के 24 घंटे बाद आप लगातार 10 से 15 दिन लीवर टॉनिक चलाएं और